से। जाओ इलाज करा ले लौंडिया बाज। आपने खांसी तो देखी होगी, लेकिन ऐसी खांसी कभी नहीं देखी होगी। अगर इस खांसी का इलाज आपके अगल बगल हो तो एक बार ज़रूर बताइएगा। डॉक्टर साहिबा हमारे पप्पा खसिया आप तो ठिकवा दियो। मैं तुम्हारे पप्पा की क्या, इनके भी पप्पा की खांसी ठीक कर दूंगी। हाँ कहीं अक्सर निकाल दियो। क्या करा यार, ये आओ कहाँ गए? इधर उधर क्यों उड़ रहे हो यार, बैठो ना सही से। अरे यार पप्पा तू तो मार खवाए दे, बैठो। बैठाओ इनको सही से। मैं इधर कहाँ गई, इधर आओ यार, आप मुझे इंजेक्शन लगाना है, इधर आओ। आओ पहले इंजेक्शन लगवाई दियो। खांसी मत बैठो बैठो। हाँ बैठो। कहाँ गए? अरे यार आप इधर उधर क्यों उड़ रहे हो, आप तो परेशान करते हो। चलो इनको ऊपर लेके चलो, मैं ऊपर इंजेक्शन लगाऊंगी। चलो ऊपर जाना है आपको? हाँ ऊपर लेके चलो इनको। तो एक काम करिए, पप्पा इनका हाथ पकड़ो। अरे यार, अरे मैं इधर कहाँ से आ गई, लेटो आप यार, पागल हो क्या, लेटो। अरे यार पप्पा वो क्या करा था? अरे पागल हो क्या, इंजेक्शन मुझे लगाना चाहिए, आपको आप लगाओ। लेटो लेटो। अरे इधर बैठो, इंजेक्शन लगाओ। लेटो। यह दिमाग का हुआ है। अरे ये क्या छोड़ो। पागल हो गए हो क्या? भाई के मेम साहब लगा। उतारो। अरे सारे तब कोई समन्वय छिन रही करत है। क्या कर रहे हो आप, मुझे इंजेक्शन लगाना है। पप्पा हम नहीं जाएंगे, तो अचानक से मेरा खून आई गई। यार मैं तो परेशान हो गई हूँ, अब तुम्हें डॉक्टर साहब ही बताएंगे। अरे यार पप्पा का परेशान करया उन्हें। हेलो डॉक्टर साहब। अरे यार दूसरा डॉक्टर बाहर से बुलाया, फिर भी तुम परेशान कर रहे यार, इलाज नहीं करवा रहे, उधर घुमाओ। हाँ डॉक्टर साहब, मैं बहुत देर लाओ से परेशान इंजेक्शन हो गई, आप ही देखिए। डॉक्टर साहब बहुत परेशान। अरे यार तुम चूतिया क्या से छोड़ दिया उसको यार, इधर आओ तुम यार। जानबूझ के नहीं छोड़ा, गलती छूट। सुंदर लागत हूँ। लगाओ तुम ही लगाओ। तुम इधर आओ। इलाज नहीं करवाता इधर। भाई डांस नहीं करना, इलाज करवाना है। खोलो। अरे डॉक्टर साहब आराम से। अरे डॉक्टर साहब, अरे यार पूरा बवाल, इधर आ जा भाई, इधर आ जा। लेटो। हटो वहाँ से। जाओ इलाज करा ले लौंडिया बाज। अरे कहाँ गया भाई? कहाँ गए? अरे ले गया भाई दूसरी वाली को यार। चलो डॉक्टर साहब। यार पप्पा ही कहाँ लेके न खड़ा। यार तो यहाँ परेशान कर दिया यार। नहीं छोड़ा था यार, एकदम से बहुत आएगा। चलो। बचाओ मुझे, उतारो, कहाँ ले जा रहे हो? अब चिल्लाओ ना, तू चली था नेपाल, तू नहीं चली था ना।